अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम राना वहीद अहमद हर्बल कुदरती इलाज चैनल से आप दोस्तों के लिए एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। जनाब अली, ये एक इंतहाई अहम वीडियो है। आज मैं एक बेहतरीन नुस्खे के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। तो जनाब अली, आजकल हबस का मौसम है, फ़ज़ा में ऑक्सीजन की कमी हो गई है और जो अस्थमा के मरीज़ हैं वो बेचारे परेशान हैं और वैसे भी कमरों में ऑक्सीजन की कमी है। तो इससे पहले मैंने जो बेहोशी के ऊपर एक वीडियो आप दोस्तों की नज़र की थी, उस वीडियो से KPK में से हकीम सिकंदर खान साहब ने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने बताया कि वो हजामा करते हैं लोगों का, तो उनको अक्सर परेशानी हो जाती थी कि मरीज़ जो है बेहोश हो जाते थे, तो वो उनको होश में लाने के लिए परेशान हो जाते थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि राना साहब, मैंने आपका हकीम साहब नुस्खा आजमाया और मेरी तवक्को से जल्द मरीज़ को होश आ गया। 1 मिनट से भी पहले मरीज़ होश में आ गया। तो इसी तरह और दोस्तों ने भी मुझे फ़ोन करके पर्सनल में कहा कि आपका ये नुस्खा हमने आजमाया और कमाल का नुस्खा है बेहोशी मरीज़ को होश में लाने का। तो मैंने सोचा कि बेहोश मरीज़ को जब कोई फ़र्स्ट एड दी जाती है तो सबसे पहले उसको ऑक्सीजन लगाई जाती है, तो क्यों ना मैं ऑक्सीजन, देसी ऑक्सीजन आप लोगों की नज़र करूं। तो ये जो मैं देसी ऑक्सीजन आप दोस्तों की नज़र कर रहा हूं, ये सिर्फ ऑक्सीजन नहीं है, ये एक ऐसी दवा है कि आप कह उठेंगे कि एक दवा, वाह भाई वाह। इंशाअल्लाह ताला ये एक दवा कई अमराज पर काम करती है और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो इस वक्त इस मौसम में, हबस के मौसम में मरीज़ों के लिए है कि वो ऑक्सीजन पैदा करती है जिस्म में। तो जनाब अली, इसके बेशुमार फ़वाद हैं। इसके फ़वाद में सबसे बेहतरीन जो फ़वाद है कि ये 100% ऑक्सीजन आपको देगी। ये मैं गारंटी देता हूँ, आप तजर्बा करके देख लें और ये चीज़ें लें। लेकिन चीज़ें लेने से पहले मैं आप दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि ये चीज़ें ऐसी पंसार की या ऐसी दुकान से लें जहाँ से ज़्यादा लोग ख़रीदारी करते हैं। ये ना हो कि वो चीज़ें आपको 10 साल 5 साल पुरानी मिलें और उनमें असर ही ना हो और आप कहें कि राना साहब, हकीम राना वहीद ने हमें ये क्या बताया और ये काम नहीं कर रहा। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप उस दुकानदार से चीज़ें लें, पंसार स्टोर से चीज़ें लें जहाँ पे लोगों का रश रहता है और लोग वहाँ से वो चीज़ें ज़्यादा मकदार में निकलती हैं, इसलिए कि वहाँ से जितनी चीज़ें जल्दी निकलती है उतनी ताज़ी चीज़ें और आ जाती हैं। तो जनाब अली, अभी मैं इसके मज़ीद फ़ायदे आपको बताऊँगा कि इस नुस्खे के, तो वो आप पकार उठेंगे कि कमाल कर दिया हकीम राना वहीद साहब ने कि एक चीज़ के इतने फ़वाद। तो आए, अब मैं आपको सबसे पहले इसका जो फ़ायदा बताने वाला हूँ वो है कि हम आजकल हबस का मौसम है और घरों में भी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो आपने करना क्या है कि ये जो चीज़, ये जो दवाई है, इस दवाई के आपने चंद कतरे, 4 5 6 कतरे आप छोटी छोटी थैलियाँ बना लें, उसमें रुई थोड़ी सी रख लें। तो रुई को कोई 1 गिलास पानी, आधा गिलास पानी ले लें, उसमें चंद कतरे इस दवाई के डालें और उस रुई को भिगो दें। तो जो आपका अपना पेडिस्टल फैन है उसकी बैक पे ऊपर नहीं रखना, बैक के दोनों साइडों पे आपने ये लटका देनी है और उधर से हवा जब अंदर कमरे की तरफ जाएगी तो पूरा कमरा ऑक्सीजन से भर जाएगा। और आप जो इतने महंगे महंगे सिलेंडर लेते हैं
मरीज़ के लिए, उससे आपकी जान छूट जाएगी। मेरे भाई जो ऑक्सीजन भेजते हैं वो बुरा महसूस ना करें, ये देसी टोटके हैं, इससे उन लोगों के घर का बजट मुतासर नहीं होता। इसलिए ये हम पेश करते हैं कि अगर किसी के घर में एमरजेंसी की सूरत हाल है तो वो ये कर ले, इंशाअल्लाह ताला अस्पताल में जाने की नौबत नहीं आएगी। तो जब कोई आप देखें कि मरीज़ बेहोश हो रहा है या हो गया है, तो आप इसके 2-4 कतरे मरीज़ के नाक के ऊपर या अंदर लगा दें, तो आप देखेंगे कि उसके जिस्म में इतनी ऑक्सीजन आ जाती है कि वो फ़ौरन होश में आ जाता है। वो जो मेरा पहला नुस्खा है जिससे बेहोश मरीज़ को होश में लाया जाता है, अगर वो इस्तेमाल करके उसके साथ इसको इस्तेमाल कर लें तो सोने पे सुहागे का काम करेगा इंशाल्लाह ताला, जो मेरी पहली वीडियो में है। तो ये है इसका एक ये फ़ायदा। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि अगर आपके घर में एयर कूलर चलता है, पानी वाला कूलर चलता है, तो उस पानी वाली टैंकी में इसके चंद कतरे आप डाल दें, तो आपका कमरा ऐसे होगा कि जैसे एसी घर में चल रहा है और ठंडी ठंडी महक वाली खुशबू वाली आपको हवा मिलेगी। ये भी तजर्बाशुदा बात है। तो मैंने कहा कि दोस्तों की नज़र काट दूँ। आप आए जी इसके अगले फ़ायदे की तरफ। तो अगर घर में किसी के सर में दर्द हो रहा है तो आपने करना क्या है कि इसके 2-3 कतरे आपने यहाँ पे उसके मल देने हैं और ठीक 1-1.5 मिनट के बाद उसकी दर्द का सुकून हो जाएगा। इसका अगला फ़ायदा जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो भी इंतहाई कारगर है, वो भी तजर्बाशुदा है। वो ये है कि अगर किसी की आँख दुखने आ जाए, किसी की आँख में लाली आ जाए और दुख रही हो, आँख रोशनी बर्दाश्त ना कर रही हो, तो आपने इसी दवाई के एक कतरा लेकर आँख से 1 इंच नीचे इसको ऐसे लगा देना है, ऐसे लगा देना है। तो इंशाअल्लाह ताला 5 मिनट के बाद आप देखेंगे कि आपकी आँख इंशाअल्लाह ताला बेहतरी की तरफ होगी और ठीक होगी। आए जी इस दुआ के जैसे मैंने कहा कि आपने कहना है एक दुआ और वाह भी वाह, तो इंशाअल्लाह ताला ये सारे रिजल्ट इसमें मौजूद हैं और ये मेरे तजर्बाशुदा चीज़ें हैं। अगर किसी के घर में किसी बच्चे के किसी बड़े के पेट में दर्द हो गई है तो आपने 2-4 कतरे इसके नमक पे डालकर या चीनी पे डालकर उसको पिला दें। अगर ऊपर से अड़के सौंफ हो तो बेहतर है, नहीं तो नीम गर्म पानी या सादा पानी पिला दें, इंशाअल्लाह ताला मरीज़ फ़ौरन ठीक हो जाएगा। अगर किसी को कै आ रही है, उल्टी आ रही है, तो इसके 2-3 कतरे पिलाने से इंशाअल्लाह वो भी रुक जाती है। पेट का दर्द, हवा खारिज होना शुरू हो जाती है। और इसका एक और फ़ायदा ये भी है कि अगर किसी के आपके घर में ये तैयार होनी चाहिए, इसका नुस्खा मैं पेश करता हूँ। आपके घर में ये तैयार होनी चाहिए, ये एमरजेंसी ट्रीटमेंट है। ये आपको आप जो एमरजेंसी अमराज हो जाते हैं इसके लिए फ़ौरन ये काम कारगर है और ये पूरा रिलीफ का काम करती है। तो अगर किसी को खांसी लगी हुई है तो इसके 2 कतरे आपने सौंफ में मुलट्ठी में मिलाकर उसको चुसाएं, 1-2 कतरे, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। तो वो चूसते चूसते उसकी खांसी ठीक हो जाएगी और वो बिल्कुल सुकून में हो जाएगा। ये बहुत सारे जो महंगे महंगे शरबत रंग बिरंगे हम पीते हैं, इससे आपकी जान छूट जाएगी। आएंगे आप और किसी को मोच आ जाती है, किसी के पाँव में मोच आ जाती है, तो आप मोच को सीधा कर कर ऊपर इसको मल कर ऊपर रुई रख के बांध दें, इंशाअल्लाह ताला सुबह तक मरीज़ ठीक हो जाता है। तो ये बेशुमार फ़वाइद की हामिल दवाई है जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला इसके 100% रिज़ल्ट है और ये ऑक्सीजन इतनी पैदा करती है कि जो आपका सांस लेना मुश्किल हो रहा हो तो इधर आपने नाक के पास ये दवाई की या यहाँ लगा ली, या आप अपने पास कोई रुई वगैरह रख लें तो उसको पकड़ के ऐसे नाक के पास लेके जाएं, तो इसकी खुशबू से इतनी ऑक्सीजन आपके अंदर आ जाएगी
कि आप कहेंगे कमाल हो गया, ये हमारे अंदर एसी लग गया। तो अब आते हैं जी हम नुस्खे की तरफ। तो नुस्खे से पहले मैं आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये जो मेरा चैनल है इसको तमाम दोस्त सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबाएं और इसके अलावा इसको लाइक भी करें। तो चैनल जो मेरा चैनल है हर्बल कुदरती इलाज हकीम राना वैद, अगर आप नेट पे जाके यूट्यूब पे जाके हकीम राना वैद लिखेंगे तो मेरी वीडियो भी आपके सामने आ जाएगी। अगर हर्बल कुदरती इलाज राना वहीद अहमद वहीद लिखेंगे तब भी आ जाएगी। तो मैं दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि इसको सबका जारिया समझकर दोस्तों में बांटें, तकसीम करें, अपने हर दोस्त को कहें कि ये चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो जनाब यारी अब आते हैं हम ऑक्सीजन के नुस्खे की तरफ। इसके और भी बेशुमार फ़वाइद हैं, ये मैंने गिनती के चंद आपको बताए हैं। तो आए तो सबसे पहले आपने करना क्या है कि आपने लेना है 7 पुदीना। ये आपने लेना है 10 ग्राम। 7 पुदीना 10 ग्राम आपने लेना है। इसके बाद आपने लेना है मुश्कफूर। ये मुश्कफूर है इसमें। तो ये मुश्कफूर आपने लेना है खुला दानेदार मुश्कफूर, लेकिन लें उस दुकान से जहाँ से इसका रनिंग ज़्यादा हो, खरीदो फरोख्त की रनिंग ज़्यादा हो, वहाँ से लें। ये ना हो कि ये 2 साल पुराना हो और इसमें कोई ना मुश्क हो ना इसका फ़ायदा हो। तो आपने ये मुश्कफूर और ये 7 उधर से लेना है जिसकी रनिंग ज़्यादा हो पंसार की। फिर आपने तीसरी चीज़ लेनी है 7 अजवैन। ये 7 अजवैन है जिसको थाइमूल भी बोलते हैं। तो चौथी चीज़ जो आपने लेनी है ये है कार्बालिक एसिड। कार्बालिक एसिड ये आपने लेना है। ये सुर्ख रंग में होता है, सर्दियों में जम जाता है, आजकल ये पानी की शक्ल में है। तो आए अब नुस्खे के अज्जा और वज़न नोट कर लें। 7 पुदीना 10 ग्राम, मुश्कफूर 10 ग्राम, 7 अजवैन 10 ग्राम और ये कार्बालिक एसिड ये आपने लेना है 5 ग्राम। अगर आप तोला तोला की मकदार में लेते हैं तो फिर आपने 6 ग्राम डालना है, लेकिन अगर आप 10-10 ग्राम की सूरत में लेते हैं तो फिर ये कार्बालिक एसिड 5 ग्राम डालना है। तो इन चीज़ों का वज़न जो किया है उस सब को लेकर एक ऐसी शीशी ले ले, खाली साफ हो, पानी उसमें ना हो, इसमें ये डाल देनी है आपने। तो जब ये डाल देंगे तो ये 10-15 मिनट में बिल्कुल पानी जैसी हो जाएगी, ये आपस में मिक्स होकर पानी बन जाएगी खुद ही खुद। तो आपने करना क्या है कि इसको लेकर ऐसी ड्रॉपर वाली कोई भी शीशी ले लें, उसमें डाल लेना आपने, ये वाला इसमें आपने डाल लेना है। अब ये इसमें जब आ गया तो आपने करना क्या है कि इसके जो कतरे हैं, जैसे ये मैं बता रहा हूं आपको कि ये देखिए ये कतरा है, ये कतरा, हाँ ये कतरे 1 से 2 आपने, जैसे मैंने कहा कि अगर आपके पास पेडिस्टल फैन है तो पीछे कोई कॉटन लगा लें या कोई कपड़ा गीला करके रख लें, उसके ऊपर पानी में इसको 2-3 कतरे डालें और वो गीला कपड़ा पिछली तरफ पेडिस्टल फैन के पिछली तरफ लगा दें। आगे भी लगा लेंगे तो लेकिन वो तेज़ी से जाएगा, अगर पीछे लगाएंगे तो इसकी आस्ता आस्ता आपको हवा लगेगी और आपका पूरा कमरा ऑक्सीजन से भर जाएगा। अगर आपको चाहते हैं कि इसकी अगर आपको खुशबू है वो अच्छी नहीं लग रही तो आप इसके साथ कोई परफ्यूम भी छिड़क सकते हैं। तो ये एक ऑक्सीजन का बेहतरीन देसी नुस्खा है जो मैंने आपको पेश किया और ये कोरोना तक काम करता है। कोरोना के पेशेंट की जब खांसी नहीं रुकती
और उसको सांस नहीं आता, तो उस वक़्त भी इसको 1-2 कतरे दे दें उसी वक़्त। तो उस वक़्त हम तो इसको देते थे मलट्ठी, हल्दी और सौंफ, इनका नाम है अक्सीर बादियान, इसमें मिला के मैं देता था और अल्हम्दुलिल्लाह कि वो मरीज़ों को सांस अच्छा आता था, उसकी खांसी ख़त्म हो जाती थी और बड़ा बेहतरीन। इसके अलावा कहीं चोट लग जाती है तो इसके 2-3 कतरे आपने माल लेने हैं। इसका नाम आप कुछ भी रख लें, ऑक्सीजन रख लें, आबे शिफा रख लें, या जो भी नाम आपको इसका पसंद है आप रख लें। और ये एमरजेंसी ट्रीटमेंट है, एमरजेंसी के लिए इस्तेमाल की जाती है और इसको इस्तेमाल करें। और इसी नुस्खे को वबा के दिनों में अगर 1 कतरा रोज़ाना इसका पी लिया जाए तो वबाई अमराज से भी महफूज रहा जा सकता है। आपका घर बार जो भी है, अगर इसको इसमें इस्तेमाल किया जाए और इसकी खुशबू से वो जो वबाई अमराज हैं वो भी इंशाअल्लाह ताला दूर हो जाते हैं। और इसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा जो मैं आप दोस्तों को बताना चाहता हूँ वो ये है कि आजकल पित्त का मौसम है कि दाने, बरसाती दाने निकले हुए हैं पित्त के, तो वो जलन करते हैं। तो आपने करना ये है कि जैसे ही आप नहाएं तो इसके चंद कतरे पहले पानी से नहा लें, आखिर का जो आपका पानी वाला मग्गा होगा उसमें 2-4 कतरे डालकर आपने पूरे बदन पर इसको मार लेना है। तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपने इसी बर्फ़ वाले पानी से नहाए हैं। तो इसके अलावा हैज़ा के दिनों में इसका इस्तेमाल हैज़े से बचाता है और पेट के बहुत से अमराज से आप दोस्तों को। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम राना वहीद अहमद हर्बल कुदरती इलाज चैनल से आप दोस्तों के लिए एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। जनाब अली, ये एक इंतहाई अहम वीडियो है। आज मैं एक बेहतरीन नुस्खे के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। तो जनाब अली, आजकल हबस का मौसम है, फ़ज़ा में ऑक्सीजन की कमी हो गई है और जो अस्थमा के मरीज़ हैं वो बेचारे परेशान हैं और वैसे भी कमरों में ऑक्सीजन की कमी है। तो इससे पहले मैंने जो बेहोशी के ऊपर एक वीडियो आप दोस्तों की नज़र की थी, उस वीडियो से KPK में से हकीम सिकंदर खान साहब ने मुझे फ़ोन किया। उन्होंने बताया कि वो हजामा करते हैं लोगों का, तो उनको अक्सर परेशानी हो जाती थी कि मरीज़ जो है बेहोश हो जाते थे, तो वो उनको होश में लाने के लिए परेशान हो जाते थे। तो उन्होंने मुझे कहा कि राना साहब, मैंने आपका हकीम साहब नुस्खा आज़माया और मेरी तवक्को से जल्द मरीज़ को होश आ गया, 1 मिनट से भी पहले मरीज़ होश में आ गया। तो इसी तरह और दोस्तों ने भी मुझे फ़ोन करके पर्सनल में कहा कि आपका ये नुस्खा हमने आज़माया और कमाल का नुस्खा है बेहोशी मरीज़ को होश में लाने का। तो मैंने सोचा कि बेहोश मरीज़ को जब कोई फ़र्स्ट एड दी जाती है तो सबसे पहले उसको ऑक्सीजन लगाई जाती है, तो क्यों ना मैं ऑक्सीजन, देसी ऑक्सीजन आप लोगों की नज़र करूं। तो ये जो मैं देसी ऑक्सीजन आप दोस्तों की नज़र कर रहा हूं, ये सिर्फ ऑक्सीजन नहीं है, ये एक ऐसी दवा है कि आप कह उठेंगे कि एक दवा वाह भाई वाह। इंशाअल्लाह ताला ये एक दवा कई अमराज पर काम करती है। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो इस वक्त इस मौसम में, हबस के मौसम में मरीज़ों के लिए है कि वो ऑक्सीजन पैदा करती है जिस्म में। तो जनाब अली, इसके बेशुमार फ़वाद हैं। इसके फ़वाद में सबसे बेहतरीन जो फ़वाद है कि ये 100% ऑक्सीजन आपको देगी, ये मैं गारंटी देता हूँ। आप तजर्बा करके देख लें और ये चीज़ें लें। लेकिन चीज़ें लेने से पहले मैं आप दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि ये चीज़ें
ऐसी पंसार की या ऐसी दुकान से लें जहां से ज़्यादा लोग ख़रीदारी करते हैं। ये ना हो कि वो चीज़ें आपको 10 साल 5 साल पुरानी मिलें और उनमें असर ही ना हो और आप कहें कि राना साहब, हकीम राना वहीद ने हमें ये क्या बताया और ये काम नहीं कर रहा। तो मेरा कहने का मतलब है कि आप उस दुकानदार से चीज़ें लें, पंसार स्टोर से चीज़ें लें जहाँ पे लोगों का रश रहता है और लोग वहाँ से वो चीज़ें ज़्यादा मकदार में निकलती हैं, इसलिए कि वहाँ से जितनी चीज़ें जल्दी निकलती है उतनी ताज़ी चीज़ें और आ जाती हैं। तो जनाब अली, अभी मैं इसके मज़ीद फ़ायदे आपको बताऊँगा कि इस नुस्खे के, तो वो आप पकार उठेंगे कि कमाल कर दिया हकीम राना वहीद साहब ने कि एक चीज़ के इतने फ़वाइद तो आए। अब मैं आपको सबसे पहले इसका जो फ़ायदा बताने वाला हूँ वो है कि हम आजकल हब्स का मौसम है और घरों में भी ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो आपने करना क्या है कि ये जो चीज़, ये जो दवाई है, इस दवाई के आपने चंद कतरे, 4 5 6 कतरे आप छोटी छोटी थैलियाँ बना लें, उसमें रुई थोड़ी सी रख लें। तो रुई को कोई 1 गिलास पानी, आधा गिलास पानी ले लें, उसमें चंद कतरे इस दवाई के डालें और उस रुई को भिगो दें। तो जो आपका अपना पेडिस्टल फैन है उसकी बैक पे ऊपर नहीं रखना, बैक के दोनों साइडों पे आपने ये लटका देनी है और उधर से हवा जब अंदर कमरे की तरफ जाएगी तो पूरा कमरा ऑक्सीजन से भर जाएगा और आप जो इतने महंगे महंगे सिलेंडर लेते हैं मरीज़ के लिए, उससे आपकी जान छूट जाएगी। मेरे भाई जो ऑक्सीजन भेजते हैं वो बुरा महसूस ना करें, ये देसी टोटके हैं, इससे उन लोगों के घर का बजट मुतासर नहीं होता। इसलिए ये हम पेश करते हैं कि अगर किसी के घर में एमरजेंसी की सूरत हाल है तो वो ये कर ले, इंशाअल्लाह ताला अस्पताल में जाने की नौबत नहीं आएगी। तो जब कोई आप देखें कि मरीज़ बेहोश हो रहा है या हो गया है, तो आप इसके 2-4 कतरे मरीज़ के नाक के ऊपर या अंदर लगा दें, तो आप देखेंगे कि उसके जिस्म में इतनी ऑक्सीजन आ जाती है कि वो फ़ौरन होश में आ जाता है। वो जो मेरा पहला नुस्खा है जिससे बेहोश मरीज़ को होश में लाया जाता है, अगर वो इस्तेमाल करके उसके साथ इसको इस्तेमाल कर लें तो सोने पे सुहागे का काम करेगा इंशाअल्लाह ताला, जो मेरी पहली वीडियो में है। तो ये है एक इसका एक ये फ़ायदा। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि अगर आपके घर में एयर कूलर चलता है, पानी वाला कूलर चलता है, तो उस पानी वाली टैंकी में इसके चंद कतरे आप डाल दें तो आपका कमरा ऐसे होगा कि जैसे एसी घर में चल रहा है और ठंडी ठंडी महक वाली खुशबू वाली आपको हवा मिलेगी। ये भी तजर्बाशुदा बात है। तो मैंने कहा कि दोस्तों की नज़र काट दूँ। आप आएँ जी इसके अगले फ़वाइद की तरफ। तो अगर घर में किसी के सर में दर्द हो रहा है तो आपने करना क्या है कि इसके 2-3 कतरे आपने यहाँ पे उसके मल देने हैं और ठीक 1-1.5 मिनट के बाद उसकी दर्द का सुकून हो जाएगा। इसका अगला फ़ायदा जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो भी इंतहाई कारगर है, वो भी तजर्बाशुदा है। वो ये है कि अगर किसी की आँख दुखने आ जाए, किसी की आँख में लाली आ जाए और दुख रही हो, आँख रोशनी बर्दाश्त ना कर रही हो, तो आपने इसी दवाई के 1 कतरा लेकर आँख से 1 इंच नीचे इसको ऐसे लगा देना है, ऐसे लगा देना है। तो इंशाअल्लाह ताला 5 मिनट के बाद आप देखेंगे कि आपकी आँख इंशाअल्लाह ताला बेहतरी की तरफ होगी और ठीक होगी। आएंगी इस दुआ के, जैसे मैंने कहा कि आपने कहना है एक दुआ और वाह भी वाह, तो इंशाअल्लाह ताला ये सारे रिजल्ट इसमें मौजूद हैं और ये मेरे तजर्बाशुदा चीज़ें हैं। अगर किसी के घर में किसी बच्चे के, किसी बड़े के पेट में दर्द हो गई है तो आपने 2-4 कतरे इसके नमक पे डालकर या चीनी पे डालकर उसको पिला दें। अगर ऊपर से अरके सौंफ हो तो बेहतर है, नहीं तो नीम गर्म पानी या सादा पानी पिला दें, इंशाअल्लाह ताला मरीज़ फ़ौरन ठीक हो जाएगा। अगर किसी को क्या आ रही है, उल्टी आ रही है,
तो इसके 2-3 कतरे पिलाने से इंशाल्लाह वो भी रुक जाती है। पेट का दर्द, हवा खारिज होना शुरू हो जाती है। और इसका एक और फ़ायदा ये भी है कि अगर किसी के आपके घर में ये तैयार होनी चाहिए, इसका नुस्खा मैं पेश करता हूँ। आपके घर में ये तैयार होनी चाहिए, ये एमरजेंसी ट्रीटमेंट है। ये आपको, आप जो एमरजेंसी अमराज हो जाते हैं, इसके लिए फ़ौरन ये काम कारगर है और ये पूरा रिलीफ का काम करती है। तो अगर किसी को खांसी लगी हुई है तो इसके 2 कतरे आपने सौंफ में, मलट्ठी में मिलाकर उसको चुसाएं, 1-2 कतरे, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। तो वो चूसते चूसते उसकी खांसी ठीक हो जाएगी और वो बिल्कुल सुकून में हो जाएगा। ये बहुत सारे जो महंगे महंगे शरबत रंग बिरंगे हम पीते हैं, इससे आपकी जान छूट जाएगी। आएंगे आप, और किसी को मोच आ जाती है, किसी के पाँव में मोच आ जाती है, तो आप मोच को सीधा कर कर ऊपर इसको मल कर ऊपर रुई रख के बांध दें, इंशाअल्लाह ताला सुबह तक मरीज़ ठीक हो जाता है। तो ये बेशुमार फ़वाइद की हामिल दवाई है जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला इसके 100% रिज़ल्ट है। और ये ऑक्सीजन इतनी पैदा करती है कि जो आपका सांस लेना मुश्किल हो रहा हो, तो इधर आपने नाक के पास ये दवाई की या यहाँ लगा ली, या आप अपने पास कोई रुई वगैरह रख लें तो उसको पकड़ के ऐसे नाक के पास लेके जाएं, तो इसकी खुशबू से इतनी ऑक्सीजन आपके अंदर आ जाएगी कि आप कहेंगे कमाल हो गया, ये हमारे अंदर एसी लग गया। तो अब आते हैं जी हम नुस्खे की तरफ। तो नुस्खे से पहले मैं आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि ये जो मेरा चैनल है, इसको तमाम दोस्त सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को भी दबाएं, और इसके अलावा इसको लाइक भी करें। तो चैनल, जो मेरा चैनल है हर्बल कुदरती इलाज हकीम राना वहीद, अगर आप नेट पे जाके यूट्यूब पे जाके हकीम राना वहीद लिखेंगे तो मेरी वीडियो भी आपके सामने आ जाएगी। अगर हर्बल कुदरती इलाज राना वहीद अहमद वहीद लिखेंगे तब भी आ जाएगी। तो मैं दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि इसको सबका जारिया समझकर दोस्तों में बांटें, तकसीम करें, अपने हर दोस्त को कहें कि ये चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो जनाब यारी, अब आते हैं हम ऑक्सीजन के नुस्खे की तरफ। इसके और भी बेशुमार फ़वाइद हैं, ये मैंने गिनती के चंद आपको बताए हैं। तो आए, तो सबसे पहले आपने करना क्या है कि आपने लेना है 7 पुदीना। ये आपने लेना है 10 ग्राम। 7 पुदीना 10 ग्राम आपने लेना है। इसके बाद आपने लेना है मुश्कफूर। ये मुश्कफूर है इसमें। तो ये मुश्कफूर आपने लेना है खुला, दानेदार मुश्कफूर, लेकिन लें उस दुकान से जहाँ से इसका रनिंग ज़्यादा हो, खरीदो फरोख्त की रनिंग ज़्यादा हो, वहाँ से लें। ये ना हो कि ये 2 साल पुराना हो और इसमें कोई ना मुश्क हो ना इसका फ़ायदा हो। तो आपने ये मुश्कफूर और ये 7 उधर से लेना है जिसकी रनिंग ज़्यादा हो पंसार की। फिर आपने तीसरी चीज़ लेनी है 7 अजवैन। ये 7 अजवैन है जिसको थाइमूल भी बोलते हैं। तो चौथी चीज़ जो आपने लेनी है ये है कार्बालिक एसिड। कार्बालिक एसिड ये आपने लेना है। ये सुर्ख रंग में होता है, सर्दियों में जम जाता है, आजकल ये पानी की शक्ल में है। तो आए अब नुस्खे के अज्जा और वज़न नोट कर लें। 7 पुदीना 10 ग्राम, मुश्कफूर 10 ग्राम, 7 अजवैन 10 ग्राम, और ये कार्बालिक एसिड ये आपने लेना है 5 ग्राम। अगर आप तोला तोला की मकदार में लेते हैं तो फिर आपने 6 ग्राम डालना है, लेकिन अगर आप
10-10 ग्राम की सूरत में लेते हैं तो फिर ये कार्बालिक एसिड 5 ग्राम डालना है। तो इन चीज़ों का वजन जो किया है उस सब को लेकर एक ऐसी शीशी ले ले, खाली साफ हो, पानी उसमें ना हो, इसमें ये डाल देनी है आपने। तो जब ये डाल देंगे तो ये 10-15 मिनट में बिल्कुल पानी जैसी हो जाएगी, ये आपस में मिक्स होकर पानी बन जाएगी खुद ही खुद। तो आपने करना क्या है कि इसको लेकर ऐसी ड्रॉपर वाली कोई भी शीशी ले लें, उसमें डाल लेना आपने, ये वाला इसमें आपने डाल लेना है। अब ये इसमें जब आ गया तो आपने करना क्या है कि इसके जो कतरे हैं, जैसे ये मैं बता रहा हूं आपको कि ये देखिए ये कतरा है, ये कतरा, हाँ ये कतरे 1 से 2 आपने, जैसे मैंने कहा कि अगर आपके पास पेडिस्टल फैन है तो पीछे कोई कॉटर लगा लें या कोई कपड़ा गीला करके रख लें, उसके ऊपर पानी में इसको 2-3 कतरे डालें और वो गीला कपड़ा पिछली तरफ पेडिस्टल फैन के पिछली तरफ लगा दें। आगे भी लगा लेंगे तो लेकिन वो तेज़ी से जाएगा, अगर पीछे लगाएंगे तो इसकी आस्ता आस्ता आपको हवा लगेगी और आपका पूरा कमरा ऑक्सीजन से भर जाएगा। अगर आपको चाहते हैं कि इसकी अगर आपको खुशबू है वो अच्छी नहीं लग रही तो आप इसके साथ कोई परफ्यूम भी छिड़क सकते हैं। तो ये एक ऑक्सीजन का बेहतरीन देसी नुस्खा है जो मैंने आपको पेश किया और ये कोरोना तक काम करता है। कोरोना के पेशेंट की जब खांसी नहीं रुकती और उसको सांस नहीं आता तो उस वक़्त भी इसको 1-2 कतरे दे दें उसी वक़्त। तो उस वक़्त हम तो इसको देते थे मलट्ठी, हल्दी और सौंफ, इनका नाम है अक्सीर बादियाँ, इसमें मिला के मैं देता था और अल्हम्दुलिल्लाह के वो मरीज़ों को सांस अच्छा आता था, उसकी खांसी ख़त्म हो जाती थी और बड़ा बेहतरीन। इसके अलावा कहीं चोट लग जाती है तो इसके 2-3 कतरे आपने मार लेने हैं। इसका नाम आप कुछ भी रख लें, ऑक्सीजन रख लें, आबे शिफा रख लें या जो भी नाम आपको इसका पसंद है आप रख लें। और ये एमरजेंसी ट्रीटमेंट है, एमरजेंसी के लिए इस्तेमाल की जाती है और इसको इस्तेमाल करें। और मेरी आपसे फिर गुजारिश है कि मेरा मोबाइल नंबर है 0304 40 37 880 और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसके मतलब अगर किसी दोस्त को कुछ और पूछना हो तो मेरे पर्सनल नंबर पर भी मुझसे रब्ता कर सकता है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आप सबको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।